जी दोस्तों, जैसा कि आपके इल्म में है, पंजाब पुलिस में पीएसए एसएसए की जॉब्स अनाउंस हो चुकी थी। उसकी प्रॉपर एडवर्टाइजमेंट भी आ गई थी। उसके बाद एप्लीकेंट ने भी अप्लाई किया था। तो अब पंजाब पुलिस की तरफ से नेक्स्ट जो शेड्यूल इशू हुआ है वो आपके साथ डिस्कस करना है कि रिटन टेस्ट कब होना है, उसके बाद आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब होना है, उसके बाद फर्दर इंटरव्यू वगैरह वो कब होने हैं, वो आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये सामने आप देख सकते हैं, इसमें एडवर्टाइजमेंट डेट 11/8/23 है। सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फ़ीस 11/8/23 टू 24/8/23 है। उसके बाद स्क्रूटनी ऑफ एप्लीकेंट वो है 25/8/23 से 2/9/23 तक। उसके बाद रिव्यू होगा, उसका वो डेट है 3/9/23 से 5/9/23 तक। उसके बाद डिस्प्ले लिस्ट लगेगी एलिजिबल और नॉट एलिजिबल की 6/9/23 को। रिटन टेस्ट जो होना है वो 8/9/23 को होना है। उसका जो रिज़ल्ट आएगा 12/9/23 को आएगा। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होगा 14/9/23 से 19/9/23 तक। उसके बाद जो एलिजिबल लिस्ट है उसकी कैंडिडेट की वो 20/9/23 को इशू होगी। उसके बाद इंफॉर्मेशन फॉर इंटरव्यू यानी आपको जो इतला दी जाएगी 11/9/23 को दी जाएगी और 23/9/23 से 27/9/23 तक आपका इंटरव्यू होगा। उसके बाद मेरिट लिस्ट जो होगी वो 23/9/23 को आपकी इशू होगी। आप यहाँ नीचे देख सकते हैं आपके जो टेस्ट वगैरह है वो शेड्यूल है, वो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में या कौन सी डिवीज़न में होंगे आप देख सकते हैं। आप इस शेड्यूल के मुताबिक आप अपनी तैयारी को जारी रखें तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आप इस टेस्ट देंगे और टाइपिंग टेस्ट देंगे। अल्लाह पाक आपको कामयाब करें।